Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. So we are now discussing the poetry of Samuel Taylor Coleridge, known as S.T. Coleridge. So we're discussing his poems, his life, his works. Coleridge was born in 1772 and died in 1834. He was mentor and a very good friend of William Wordsworth. He was an English lyrical poet, critic, and a philosopher. It was his lyrical ballads, which was written in collaboration with Wordsworth, that was a signal to English Romantic movement, or that heralded the Romantic movement in a way. And then his own biography, Biographia Literaria, that was in 1817. So that is the most significant work on his part, which was the initiation of the Romanticism. His father happened to be the vicar of Ottery and the headmaster of the local school. He was always a prodigious reader, and he had morbid fascination in romances of Eastern tales, such as the Arabian Nights, which brought him closer to his most popular aspect, that is supernatural. So Coleridge is predominantly known as the poet of supernatural. He entered Christ Hospital, and afterwards, it was a school there, and then Jesus College of Cambridge, where he got his education. He always studied voraciously the works of imagination, visionary philosophy, and he is remembered for his eloquence and his memory. So his schoolmates remember till he was alive, and even afterwards. In third year of Cambridge, he had financial difficulties. Then he went to London, and he was enlisted as a dragoon. That is a sort of a military person. And he assumed the name of Silas Tomkin. So he was under this name working there until discovered by his brothers and friends, and he was restored to Cambridge. He was discovered by them, and they took him back. He was restless, and when he saw political turmoil, including the French Revolution, so he was much concerned with the nature of society. And then the violence that has destroyed the idealism of French Revolution, it was expected to be very good revolution, but it was a bloody revolution. We destroyed everything. And nothing particular happened afterwards. We didn't find any change in the French society. So he was disillusioned with this. Then meeting with Robert Sede, they went to plan Appentistocracy, which is like a utopian place. They started writing about such community. And afterwards, he was working with Sede for some time. Then Sede, he retired from this thing, and then Coleridge married a woman whom he really didn't love, and it was a severe blow to him and his career. One explanation can be found in his constant need to reconcile his intellectual aspirations with the financial needs of his family. So he was all the time troubled with the financial issues. During this period, however, Coleridge's intellect flowered in an extraordinary manner. ये वो टाइम था जब उसकी बेस्ट वो इंटेलेक्चुअल एबिलिटीज सामने आ रही थी और उसने ह्यूमन माइंड को इन्वेस्टिगेट किया. फिर वर्ड्सवर्थ के साथ मिलके दे रोट द लिरिकल बैलेड्स जिसमें दे फोकस्ड ऑन द पीपल. वर्ड्सवर्थ इन हिज ओन वे और लाइक रस्टिक पीपल को ही सब्जेक्ट बनाया, लेकिन कॉलरिज एडेड सुपरनेचुरल एलिमेंट्स इन देम एंड इट वाज पब्लिश्ड इन 1798. So this is his timeline: born in 1772, then 1781 father dies, then he went to Christ school, then his brother Luke and sister Anne died, then he went to Cambridge, then Mary Evans, jo Mary Shelley ke naam se mashhoor hui, usse isko pyar ho gaya, jis Frankenstein likha novel usne iski wife ne. Then 1794 returned to Cambridge, he met Sade there, and then Wordsworth se iski mulaqat hoti 1795 mein, aur 1796 his first son was born, and then he first took opium, aur uske baad ye drug ka
आदि हो गया काफी हद तक। 1797 में राइम ऑन एंशियंट मरिनर, इसने राइम ऑफ द एंशियंट मरिनर लिखी। 1798 में इसने लिरिकल बैलेट्स लिखे वर्ड्सवर्थ के साथ, और वेजवुड, उसने कॉलरिज को एक एनुअल इसके यानी इसकी एक तरह से स्कॉलरशिप लगा दिया 150 पाउंड्स का, विच वॉज देन वेरी गुड और हैंडसम अमाउंट। जर्मनी गया, कुबला खान लिखी इसने। सारा हिचिनसन से मुलाकात होती है इसकी इन 1799। देन इन 1801 ओपियम की वजह से इसकी हेल्थ ब्रेकडाउन होती है। इन 1802 और डिजेक्शन एंड ओड ही रोट, एंड देन हिज डॉटर सारा वाज बोर्न, एंड ही वर्क्ड एज प्रिंसिपल सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट एज वेल। एंड 1806 ही रिटर्न्स टू इंग्लैंड, एंड हिज लाइक द पर्सन हु गेव हिम लाइक इवन वर्ड्सवर्थ, दे वर शॉक्ड टू सी हिज कंडीशन। 1808 ही सेपरेट्स फ्रॉम द वाइफ, एंड देन ही क्वारल्स विद वर्ड्सवर्थ इन 1810, एंड ही इज हेविली एडिक्टेड टू ऑपियम, एंड देन ही राइट्स लेक्चर्स ऑन शेक्सपियर। एंड इन 1812 ही राइट्स अबाउट वर्ड्स लाइक ही इज रिकनसाइल्ड विद वर्ड्सवर्थ। इन 1814 ही इज इन चार्ज ऑफ अ डॉक्टर फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ ओपियम। इन 1816, 14 to 16, अगेन हैविंग फाइनेंशियल डिफिकल्टीज, इन 1816 राइटिंग क्रिस्टबल एंड कुबला खान। इन 1817 ही कम्स अप विद बायोग्राफिया लिटरेरिया एंड ले सर्वेंट्स, एंड लाइक Meanwhile, when he was taking opium, his the annual income was cut down by the person, which was later restored. 1834 is the year when he dies. So this was briefly about his timeline. So now talking about Biographia Literaria, that was in 1817, written by S.T. Coleridge. So it is a book that he wanted to write for a long time. And examining relation between literature and philosophy. As we know, के चाइल्डहुड से उसे शौक था फिलोसफी के बारे में पढ़ने का। सो इट वॉज ये जो बुक थी, इट स्टार्टेड एज अ कन्वर्जन बिटवीन कॉलरिज एंड हिज नेबर वर्ड्सवर्थ, जो कि दोनों फ्रेंड्स भी थे, नेबर्स भी थे, और एक दूसरे के साथ मिलकर कोलेब्रेशन में काम भी करते थे। एंड ही provided him idea to write the preface to the second edition of Wordsworth's Lyrical Ballads, और उसने खुद अपना meanwhile बायोग्राफिया लिटरेरिया उसको डेवलप किया। इट टुक अ ग्रेट टाइम फॉर हिम। सो दिस बुक इज कंसर्न विद द फॉर्म ऑफ पोइट्री, द जीनियस ऑफ द पोइट, एंड द रिलेशनशिप ऑफ लिटरेचर विद फिलोसफी, जिसको हम इसके वर्क्स में देखते हैं। कॉलेज फील दैट ऑल इज द ग्रेट राइटर्स एट द बेसिस इन फिलोसफी, क्योंकि इसके बगैर यू कैन नॉट राइट एनीथिंग इफ यू डोंट नो फिलोसफी। सो ही बिलीव्ड कि हर बंदे का इससे एक लिंक है, हर ग्रेट राइटर का। अब उसमें वो किस तरह के इश्यूज देख रहे हैं कि लैंग्वेज जो है पोइट्री में कैसी यूज होनी चाहिए, एवरीडे स्पीच से इसका लिंक कैसा होना चाहिए, और वो पोइट्री और एवरीडे लाइफ इसका एक रिलेशन असर्टेन करता है, जिस तरह वर्ड्सवर्थ ने भी किया। कॉलेज बिलीव्स के जो सोर्स ऑफ पोइटिक पावर है, जो कि वो रिलेट करती है पोइट की ब्रिलियंस को उस पोइटिक पावर से। इसके अंदर लैंग्वेज है, मीटर है, राइम है, उसके अलावा राइटिंग स्टाइल है या पोइटिक डिक्शन है। ये बेसिकली वो चीज़ है जिससे पोइटिक एक जीनियस स्टार्ट होता है किसी का। अगर जो पोइट है वो अपने आप को कन्फाइन कर ले उन सब्जेक्ट से जो कि उसके एक्सपीरियंसेस के अंदर हैं, तो उसका वर्क मीडियोकर है, यानी वो सिर्फ वही लिखे जो वो देख रहा है, उसके अलावा कुछ लिख ना सके, क्योंकि ही बिलीव्ड इन सुपर नेचुरल, तो उसने वो कुछ भी लिखा जिसको उसने देखा नहीं था। सो ही बिलीव्ड कि सिर्फ देखा हुआ, और इसने क्रिटिसिज्म भी किया वर्ड्सवर्थ पे काफी इस लिहाज से कि ही हैड अ नैरो अप्रोच इन अ वे। सो कॉलरिज फील करते कि जब पोइट्री है, इसका पर्पस है कम्युनिकेट करना ब्यूटी को और प्लेयर को, और ये एक पोइट की अच्छी खासियत है। बहुत सारे ऑथर्स को इसने कोट किया बायोग्राफी लिटरेरिया में, और इसमें वर्ड्सवर्थ, शेक्सपियर जो उसके कंटेम्प्रेरीज से,
उसके हवाले से यानी एक कंटेम्प्रेरी था, एक पहले था, उनको डिस्कस करते हुए वो एक लिंक एस्टेब्लिश करता है लिटरेचर और फिलोसफी का, जो कि उसका मेन टॉपिक है इसमें. एंड देन ही सेज दैट द ब्रिलियंस ऑफ द पोएट मस्ट एलिसिट फीलिंग्स ऑफ एक्साइटमेंट एंड इमोशन इन रीडर, कि पढ़ने वाले को भी मजा आए और वो उन फीलिंग्स को महसूस करे जो कि पोइट उसको लिख रहा है. सो विद दिस ही कम्स अप विद कुबला खान, विच वॉज अ फ्रेगमेंट इन 1816. कुबला खान और अ विजन इन ड्रीम, अ फ्रेगमेंट यानी फ्रेगमेंट इसलिए कि दिस वॉज नॉट कंप्लीटेड. ये इसकी वन ऑफ द ग्रेटेस्ट पोएम्स हैं कॉलरिज की. ही सेड दैट ही रोट द स्ट्रेंज हेलुसिनेटरी पोएम शॉर्टली आफ्टर वेकिंग अप फ्रॉम एन ओपियम इन्फ्लुएंस ड्रीम इन 1797. तो जब उसने फर्स्ट लिखी, ही बिलीव्स के वो ओपियम के नशे में था, वो सो गया और जब वो उठा तो उसने उस नशे में इसको कंपोज किया. इन दिस ही टॉक्स अबाउट सम इमेजिनरी एंड लाइक सम आइडियलिस्टिक काइंड ऑफ सेटिंग, विच इज अ लैंडस्केप सराउंडिंग द मंगोल रूलर एंड चाइनीज एम्परर कुबला खान्स, एंड इट इज अबाउट हिज समर प्लेस वेर ही यूज्ड टू लिव, दैट इज नोन एज ज़ेनाडू. ही डिस्क्राइब्स इट एज अ प्लेस ऑफ ब्यूटी, प्लेयर एंड ऑल्सो वायलेंस, बिकॉज द मंगोल्स आर फेमस और नोटोरियस रादर फॉर देयर वायलेंस. तो वो बताते हैं कि जगह कितनी खूबसूरत है, कितनी प्लेयर है यहाँ पे, और ये किस तरह ये एक समर हाउस है उस चाइनीज कुबला खान का. ही सजेस्ट दैट दीज क्वालिटीज आर डीपली इंटरट्वाइंड एंड देन ही वांट्स टू हैव अ डिजायर टू बिल्ड द सच अ प्लेयरफुल प्लेस, और वो इस चीज को बनाना चाहता है बेसिकली. सो ये उसके हवाले से कहा जाता है कि व्हेन ही वाज राइटिंग इट, सम फ्रेंड केम एंड नॉक्ड एट हिज डोर, मस्ट बी वर्ड्सवर्थ. तो उसके बाद ही कुड नॉट राइट और कंप्लीट इट. सो दिस इज ओवरऑल इट इज पॉसिबल टू थिंक ऑफ इट एज अ स्पीकिंग टू द क्रिएटिव एम्बिशंस ऑफ पोइट्री इटसेल्फ, व्हिच ही वाज डूइंग रादर. तो इस पोएम में क्या बेसिकली जो ज़ेनाडू जो प्लेस है, मंगोलियन लीडर कुबला खान वो अपने सर्वेंट्स को ऑर्डर देता है कि एक बड़ी खूबसूरत सी बिल्डिंग, इम्प्रेसिव सी बिल्डिंग बनाई जाए और उसमें अल्प रिवर के आसपास की ये जगह होनी चाहिए, और यानी इसमें फॉर्म्स हो, नीचे ठाठे मारता हुआ यानी आबशार हो. सो दे क्रिएटेड अ स्पेस विद इन 10 miles ऑफ फर्टाइल अर्थ सराउंडेड बाय वॉल्स एंड टॉवर्स, जस्ट लाइक यू कैन सी इन द पिक्चर. और यहाँ पे फिर गार्डन से सनी लिटिल स्ट्रीम्स, फ्रेगमेंट ट्रीज से, फॉरेस्ट से, अपार्ट फ्रॉम देम वहाँ पे एक गॉज था जहाँ से सीरे ट्रीज के नीचे जहाँ आबशार था वो उसमें से जो पानी निकल रहा था, और जो पानी था वो दैट वाज हॉट वाटर इन फॉर्म ऑफ अ गीज, और जो वो निकलता था तो फ्लाइंग रॉक्स जो थी वो ऐसे गिरती थी जैसे हेल्स गिर रहे हैं. और ये जो बेसिकली होली रिवर है उसके नीचे जो कि 5 miles एक लेजी मैनर में बह रहा था, ये केव्स की तरफ आता और यहाँ से ओशन के अंदर चला जाता. सो इन रशिंग वाटर्स में कुबला खान अपने एंसेस्टर्स की आवाज़ों को सुनता था, जो कि समटाइम्स प्रिडिक्शन करते थे वॉर्स की जो कि होने वाली है. सो द शेडो ऑफ कुबला खान प्लेयर पैलेस वॉज रिफ्लेक्टेड बाई द वेव्स एंड यू कुड हेयर द साउंड ऑफ गीजर मिंगलिंग विद दैट ऑफ द वॉटर रशिंग थ्रू द केव्स. और ये बेसिकली इस विजन में आई वंस सॉ एन इथोपियन वुमेन प्ले अ स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट एंड सिंग अबाउट अ माउंटेन इन इथोपिया. सो दिस इज ऑल्सो वट ही ड्रीम्स अबाउट इट. सो दिस वॉज ऑल अ ड्रीम दैट ही रोट रिगार्डिंग कुबला खान एंड हिज दैट इमेजिनरी प्लेस. इफ आई कुड रिक्रिएट विद इन माई सेल्फ द साउंड ऑफ हर इंस्ट्रूमेंट, जिसकी वो बात कर रहा है औरत की, कि वो इथोपियन सॉन्ग गा रही थी, तो कहते कि ये अगर मुझे साउंड दोबारा मिल जाए तो मैं शायद दोबारा उस जॉय को फील करूं और मैं उसका प्लेयर पैलेस दोबारा से बनाऊं और उसी तरह का वो खूबसूरत सा एक पैलेस हो जो मैंने बनाया हो. और लाइक इट इट मस्ट बी समथिंग मिरेकुलस जिसकी इसने डिस्कशन की इसमें. Then Cristobal, which was in 1816 as well, the same year.
So Christabel is also a poem having supernatural elements, just like in Kubla Khan. Imaginary, idealistic, supernatural. So इन एलिमेंट्स को हम इसमें भी देखते हैं इन फॉर्म ऑफ अ लेडी. सो वी आर टोल्ड कि क्रिस्टोबल जो है वेरी लविंग और इनोसेंट यंग वेमेन है, जो कि एक बड़ी हॉरिबल हॉरर हॉरिफाइंग नाइट को जाती है जंगल में इबादत के लिए. फिर वो इबादत कर रही होती है तो उसे एक और वेमेन की प्रेजेंस फील होती है. सो दैट वुमेन इज जेराल्डीन. अब वो जो जेराल्डीन है उसके बारे में कोई पता नहीं वो कौन है, कहाँ से आई. सो जेराल्डीन जो है शी क्लेम्स टू हैव बीन किडनैप्ड, कि मुझे पकड़ लिया गया और जो हॉर्स राइडर्स थे वो मुझे ले गए अपने साथ. एंड आई वाज केप्ट विद देम फॉर सम गुड अमाउंट ऑफ टाइम. तो ये बेसिकली आके वो इस लेडी को अपने हवाले से एक अपना इंट्रोडक्शन देती है कि दिस इज व्हाट हैपेंस. सो क्रिस्टोबल गोज इनटू द वुड्स एंड इट इज अ लार्ज ओक ट्री वेयर ही वे शी हियर्स अ स्ट्रेंज नॉइज. सो अपॉन लुकिंग बिहाइंड द ट्री शी फाइंड्स जेराल्डाइन हु सेज दैट शी वाज अबडक्टेड. क्रिस्टोबल पिटीज हर एंड टेक्स हर होम विद हर. एंड लाइक उसको उस पर तरस आ जाता है, उसे घर ले आती है अपने साथ और शेल्टर देती है. नाउ व्हेन शी इज कमिंग एट हर हाउस उसको लगता है कि बहुत सारे ओमन्स हैं, सुपरनेचुरल साइंस हैं जिनको वो इग्नोर कर चुकी होती है ऑलरेडी. अ डॉग वॉज बार्किंग फॉर नो रीजन, अ मिस्टीरियस फ्लेम वॉज देयर ऑन अ डेड फायर. अपार्ट फ्रॉम दैट लाइक जेराल्डीन वॉज अनेबल टू क्रॉस द आयरन गेट विच हैपन्स मे बी विद द वैम्पायर्स और डिनायल ऑफ प्रेयर्स दैट वो इबादत नहीं करना चाहती. तो ये सारे ओमन्स होते हैं लेकिन इसको वो इग्नोर कर देती है. और फादर सर लियोलाइन वो कहता है कि मैं अगर तुम्हारे पीछे वो बदमाश दोबारा आएंगे तो मैं उनको संभाल लूंगा. वो बड़ा अट्रैक्ट होता है इस लड़की से, जेराल्डीन से. अब रात के टाइम नो वन इज अवेक एंड क्रिस्टोबल इज वेरी पेम्पर्ड लेडी हु हैज नो आइडिया हाउ टू मेक अप अ गेस्ट बट फॉर अ डिस्मल एंड डिस्ट्रेस. क्योंकि उसने कभी इस तरह के काम नहीं किए, लेकिन वो उसके लिए वो उसे अपने कमरे में ले आती है कि चलो वो उसके साथ बेड शेयर कर ले. बेडरूम में क्या है बेसिकली कि जेराल्डीन का दिखाया जाता है शी इज नॉट ओनली ब्यूटीफुल बट ऑल्सो सीम्स लाइक काइंड ऑफ अ विच वेम्पायर और वी नॉट श्योर कि वट शी वॉज. दिस इज वट द पोइट इवन इज नॉट श्योर अबाउट इट. सो वो क्या करती है, वो एक उस इनोसेंट क्रिस्टबल पे कोई स्पेल डाल देती है और स्पेल की वजह से उसकी मेमोरी फ्रीज हो जाती है एंड शी इज अनेबल नेक्स्ट मॉर्निंग टू टेल एनीवन व्हाट हैपेंड दैट नाइट. अब उस में क्या है कि स्पीकर को ये पॉइंट को एग्जैक्टली ही डजंट हैव एन आइडिया व्हाट हैपेंड आफ्टरवर्ड्स. वी आर गिवन अ काइंड ऑफ अ होमोसेक्सुअलिटी एलिमेंट इन दिस. बट गोइंग फर्दर जो स्पीकर है वो बताता है कि क्रिस्टबल की माँ शी इज डेड. और लाइक उसमें अब सर लियोलाइन ही इज अलोन और ये पता चलता है कि उसने एक नया लॉ बनाया है कि बेल्स विल कंटिन्यू टू रिंग अबाउट अ मिलियन टाइम्स, वी मे बी एग्जीक्यूटिंग दिस एवरी मॉर्निंग सो दैट ही रिमेंबर्स द डे ही वोक अप टू हिज वाइफ बीइंग डेड आफ्टर शी गेव बर्थ टू हिज डॉटर. तो फॉर द रिकॉर्ड वी आर प्रीटी श्योर सर लियोलाइन डिडंट गेट मेनी पार्टी इनविटेशंस, इज नॉट मच सोशल लाइक अ सोशल पर्सन. सो जेराल्डीन एंड क्रिस्टोबल दे वेक अप एंड क्रिस्टोबल इज लाइक हैविंग अ रेसलिंग विद इन हर कि रात को क्या हुआ था. शी इज नॉट एबल टू रिकलेक्ट और आर्टिकुलेट के ये सारा कुछ था क्या. सो द बिजनेस इज इंट्रोड्यूसिंग जेराल्डीन टू सर लियोलाइन के अब उसको ये मजीद उस पर जिम्मेदारी आ गई उस स्पेल के अंडर कि उसने जेराल्डीन का इंट्रोडक्शन कराना है सर लियोलाइन को. सो हियर द पोम फिनिशेस. सो इन टू पार्ट्स इट वाज रिटन एंड ही कुड नॉट कंप्लीट इट एज वेल. ये भी फ्रेगमेंट रह गया. तो क्या रिलेशन बनेगा उनका आपस में, क्या मुलाकात होगी, सो वी आर नॉट श्योर अबाउट इट. द राइम ऑफ द एंशियंट मैरिनर द बेस्ट पोम टू मी ऑफ कॉलेज इज दिस एंड दीज आर द मोस्ट फेमस लाइन्स फ्रॉम from this poem. So the poet here says,
Water, water everywhere, and all the birds did sing. Water, water everywhere, nor any drop to drink. Since they were in the midst of the ocean, where the water was salty, so they were having water all around, but they could not drink any drop of it because it was not worth drinking. So it has seven parts. Now, what happens here? This begins with telling of a tale. एक ओल्ड सेलर होता है जो कि एक यंग मैन को मिलता है एक वेडिंग पे, तो ये भी सुपरनेचुरल एलिमेंट्स हैं इसमें. वो उसको रोकता है और उसकी शक्ल बड़ी एक डिफॉर्म्ड किस्म की हो चुकी होती है, उसके हाथों की हड्डियां नजर आ रही होती हैं. जो यंग मैन है उस वेडिंग पे उसे जान छुड़वाना चाह रहा होता है, लेकिन जब उसका हाथ पकड़ के उसकी आंखों में देखता है तो वो मजबूर हो जाता है उसे सुनने के लिए. सो मैरिनर अब उसको अपनी कहानी सुनाना शुरू करता है. वो कहता है कि हम समुंदर के ऊपर थे, हम जा रहे थे साउथ पोल की तरफ, हर तरफ आइस थी. अचानक हमें एक अल्बेट्रॉस नजर आया. सो अल्बेट्रॉस इज अ काइंड ऑफ अ बर्ड, एक बहुत बड़ा सा सीगल होता है, यू कैन गूगल इट. सो अल्बेट्रॉस जब वहां पे आता है तो इसकी प्रेजेंस से जो आइस है फील होता है कि टूट रही है, और जो हमारा जहाज है वो चलना शुरू हो जाता है और अल्बेट्रॉस हमें फॉलो करता है, यानी वो हमारे साथ साथ दौड़ा होता है. मैरिनर हु इज टेलिंग द टेल देन ही टेल्स कि मैंने एक यानी वैसे ही एक बहुत गलत हरकत कर दी कि मैंने उस अल्बेट्रॉस को फॉर नो गुड रीजन मैंने उसे शूट कर दिया. सो दिस इज एन एरो गोइंग टू द अल्बेट्रॉस इन द पिक्चर. इसको लगा कि बर्ड जो है, लोगों को लगता था कि बर्ड्स, ये जो अल्बेट्रॉस था वो विंड्स लेके आया था फेवरेबल, आइस तोड़ी इसने, तो ये अच्छा बर्ड था, नहीं मारना चाहिए था. तो क्रू, जो क्रू था वो पूरे का पूरा क्रू इससे एंग्री हो गया. द क्रू मेंबर्स बाद में थोड़ा सा खुश होते हैं क्योंकि उनको लगा कि अल्बेट्रॉस जब आया तो उसके साथ एक फॉग भी थी, तो शायद ये अल्बेट्रॉस ही इसका रीजन था. शिप्स जो है ऐसा ऐसा एक बड़ी स्ट्रेंज वाटर्स में जाते हैं और फिर हवा रुक जाती है. नाउ यू नो कि जो सेलर्स होते हैं इनके लिए विंड की बड़ी इंपॉर्टेंस होती है. अगामेमनॉन ने अपनी डॉटर इफिजेनिया को इसलिए कुर्बान कर दिया कि विंड्स नहीं चल रही थी और वो ट्रॉय जाना चाहता था. सो विंड्स खत्म हो गई, सफरिंग्स स्टार्ट हो गई. अब थर्स्ट थी वहां पे, टेरिबल थर्स्ट, जिसकी में वो कहता कि वाटर वाटर एवरीवेयर नॉट अ ड्रॉप टू ड्रिंक, और उन्हें पागल कर रही थी ये. और लाइक अब उन्होंने क्या किया, उन्होंने गुस्से में आकर उस डेड अल्बेट्रॉस को मैरिनर की नेक से बांध दिया, एज हैपेंस इन दिस पिक्चर. यू कैन सी इज सिटिंग ऑन द फ्रंट ऑफ अ शिप एंड वो उसके अल्बेट्रॉस जो डेड है वो उसकी गर्दन में लटका हुआ है एज अ पनिशमेंट. सो जो है उसको एक बड़ा गॉस्टली शिप नजर आता है. अब उस शिप को कौन चला रहा है, डेथ एंड लाइफ इन डेथ. नाउ इसने डेथ एंड लाइफ इन डेथ को यहाँ पे पर्सोनिफाई किया है, जिससे दो पायलट्स हैं जो शिप को चला रहे हैं, एक डेथ है और एक लाइफ इन डेथ है. दोनों साथ साथ डाइस को रोल करते हैं और देखते हैं कि मैरिनर की सोल को कौन कंज्यूम करेगा. लाइफ इन डेथ जीत जाता है. सो डेथ क्या करती है, वो बाकी क्रू को मार देती है और मैरिनर इज द ओनली लिविंग पर्सन ऑन द शिप. तो दिस मीन्स कि लाइफ इन डेथ, लाइक ही वॉज द ओनली लिविंग अमंग द डेड. तो वो खुद नहीं मरा लेकिन ही वॉज द ओनली सर्वाइविंग पर्सन, बाकी सारा क्रू उसका मर जाता है इसमें. पार्ट फोर, मरीनर इज हंग्री थर्स्टी, लेकिन वो जिंदा रहता है. फिर उसे एक सी सर्पेंट नजर आता है जो कि पानी में तैर है, और ये एक तरह से ब्लेसिंग का सबूत नजर आता है उसे कि इसमें अल्बेट्रॉस इज नाउ फाइन अगेन, बट जिंदा हो गया. And he breaks himself free from Mariner's neck and suddenly he is able to fly and Mariner is able to pray again. To say feel hota hai ki uska lost jo ek faith dobara wapas aa gaya. So part 5 mein Mariner sota hai aur uske baad jab wo uthta hai to dekhta hai ki barish hui hai, wo pani pee sakta hai, and then storm comes aur ship sail karta rehta hai aur उसको कोई विंड की जरूरत नहीं पड़ी होती, स्ट्रॉम के अंदर ही वो जा रहा होता है. आफ्टरवर्ड्स लाइक द डेड क्रू मेंबर्स
ये वो एक तरह से जिंदा हो जाते हैं, जैसे एंजल्स इन्होंने जिंदा कर दिया, और वो शिप शिप को सेल करने में मदद करते हैं। फिर शिप को शिप की टक्कर होती है, शिप गिर जाता है, मैरिनर जो है वो एक स्वून में गिरता है, जहाँ पे उसको दो आवाजें मिलती हैं, जहाँ पे जिसके बारे में उसकी सजा बताई गई कि उसको इस सबकी सजा मिलेगी। सो मैरिनर जब उठता है तो रात हो चुकी होती है, द क्रू मेंबर्स जो है वो शिप को दोबारा से तैयार कर रहे होते हैं, और यहाँ तक कि वो उसके घर के पास पहुंच जाते हैं, और जो उनके अंदर जो बॉडीज होती हैं एंजल्स की वो चली जाती हैं, एंड क्रू मेंबर्स कोलैप्स एंड दे आर डेड अगेन, वो इस बार पके पके मर जाते हैं। फिर अ पायलट, हिज सन एंड हर्मिट, दे कम टू द शिप, और वो उसको उसमें से निकालते हैं। वो देखते हैं कि जब वो बताता है और लाइक थिंकिंग एम डैड कि वो उसे मुर्दा समझ रहे, लेकिन वो बोल रहा होता है। खैर वो जब वो वापस आता है अपने लैंड की तरफ तो वो हर्मिट को अपनी पूरी कहानी बताता है, और जब वो बता चुका होता है तो ही फील्स बेटर। सो मरीना जो है वो वेडिंग गेस्ट को बताता है कि उसे अंदर ये जो टेल है उसने ये किसी न किसी को सुनानी होती है, वरना उसका पेन अनबेयरेबल हद तक बढ़ जाता है। तो वो कहानी जब सुना लेता है वेडिंग गेस्ट को तो उसका पेन अगेन कम हो जाता है और वो फिर चला जाता है, और जो गेस्ट है ही कीप्स पाउंडरिंग के उसने क्या कहानी सुन ली या क्या इंसिडेंट था। सो दिस वाज द राइम ऑफ द एंशिएंट मरीना। राइम कहते हैं फॉग को, वो जो फॉग वहां पे फैली हुई थी और जिसके दरमियान वो जा रहा था, जो कि एल्बेट्रॉस एक फॉग लेके आया। तो ये सारा कॉन्सेप्ट दैट इज इंटरपोलेटेड। सो दिस आल्सो हैड सुपरनैचुरल एलिमेंट्स व्हिच वी फाइंड इन मोस्ट ऑफ हिज वर्क्स, जो कि उसके वर्क्स को मजीद खूबसूरत बनाते हैं। इसको डिसोसिएशन ऑफ सेंसिबिलिटी भी कहा जाता है, कि वो इस तरह अपनी पोम्स को लिखता है कि हम उसमें फील करते हैं बकायदा कि व्हाटएवर इज राइटिंग इज करेक्ट एंड रियल।